अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज ही मैं बनाने लगी हूँ कस्टर्ड। ये मैंने 2 किलो दूध लिया, इसको मैंने उबलने के लिए रख दिया है। साथ ही साथ मैंने एक बाउल में लिया थोड़ा सा दूध और इसके अंदर मैंने 4 चम्मच डाल दिए हैं कस्टर्ड पाउडर। इसको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। जब मेरा दूध हो जाएगा बॉयल, फिर मैं उसके अंदर ये वाला दूध ऐड कर दूँगी। दूध को मैंने 5 से 6 मिनट के लिए तेज़ आंच पे पका लिया है। अब मैं ये ऐड करती हूँ इस दूध के अंदर। जी, अब मैं इसके अंदर ये ऐड करने लगी हूँ मिक्सचर। इस मिक्सचर को मैंने अच्छी तरह से हिला लेना है। मुझे स्ट्रॉबेरी फ्लेवर पसंद है, इसलिए मैंने स्ट्रॉबेरी फ्लेवर लिया। आपको जो पसंद है आप वो ले लीजिए। ये देखिए, एक हाथ से मैं ये डाल रही हूँ मिक्सचर और एक हाथ से मैंने इसको हिलाते जाना है। आँच मैंने कर ली थोड़ी मीडियम से। कस्टर्ड में मिक्स कर रही थी तो मुझे ऐसा लग रहा था ये थोड़ा सा पतला है, तो मैंने ठंडे दूध के अंदर थोड़ा सा और कस्टर्ड पाउडर मैंने मिक्स किया। अब मैंने इसके अंदर ऐड कर लिया। मैं इसको हिलाती जाऊँगी। 5 से 7 मिनट के लिए मैंने कस्टर्ड को पका लिया है। अब इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ चीनी। 2 चम्मच मैंने ये चीनी के ऐड कर दिए हैं। तो जी, अब हमारी गैस चली गई है। अब हमने ये जी कस्टर्ड रख लिया है सिलेंडर पे। कस्टर्ड तो हमें महंगा पड़ गया। पाकिस्तान का बस ना बिजली आती ना ही गैस आती है। चलिए जी, अब सही तरह से कस्टर्ड पक रहा है। पहले गैस बहुत कम आ रही थी, इसलिए सिलेंडर पे रखना पड़ा। माशाल्लाह से कस्टर्ड हमारा तैयार हो रहा है। चलो जी, माशाल्लाह मेरा कस्टर्ड हो गया है तैयार। इतना सा मैंने थिक रखना है। अच्छा जी, मैंने आपको बताना था कि 2 किलो मैंने दूध लिया था। इसके अंदर मैंने 3.5 चम्मच मैंने डाली थी उसकी चीनी की। आप अपने हिसाब से चीनी ऐड कर दीजिएगा। और जो था कस्टर्ड पाउडर मैंने ऐड किया था 5 चम्मच। फ्रूट केक अभी मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। तो इतना सा मैंने थिक रखना है कि क्योंकि केक डालने के बाद थोड़ा सा मज़ीद ये थिक हो जाता है, इसलिए आपने ज़्यादा ही नहीं पहले थिक कर लेना। कस्टर्ड के अंदर मैंने ऐड करना था केक। और ये मैं अपने भाईजान को कह रही हूँ कि अहमद जाके केक ले आओ। ये सोया हुआ बच्चा, अहमद केक लेके आओ। अहमद, मेरा कस्टर्ड ख़राब हो जाएगा वरना। अहमद उठ जाओ। ये देखिए, बच्चा सोया हुआ है। बेचारा बच्चा जो है ना पढ़ पढ़ के थक गया है। अहमद, अहमद। फाइनली अहमद ये प्लेन केक ले ही आया। अब डालूँगी इसको मैं कस्टर्ड में। चलिए, सबसे पहले मैंने ऐड किए हैं ये केक। कुछ मैंने केक ऐड कर दिया। मैं इसके अंदर ऐड करती हूँ कस्टर्ड। अब एक लेयर मैं फिर से ये केक की लगाऊंगी। अब फिर से कस्टर्ड की लेयर में। ये ढेर सारे मैंने इसमें केक ऐड कर दिए हैं। दरअसल हमें कस्टर्ड से ज़्यादा अच्छे तो ये हमें केक अच्छे लगते हैं, इस वजह से हम कस्टर्ड में बहुत ज़्यादा ये केक ऐड करते हैं। चलो जी, कस्टर्ड हमारा हो गया है तैयार। इसमें आप जो जो भी डालना चाहते हैं, पिस्ता, बादाम, स्ट्रॉबेरी, एप्पल, जो भी डालना चाहते हैं ऐड कर सकते हैं। मुझे ज़्यादा केक पसंद है, इसलिए मैंने केक ही ऐड किए हैं। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तब तक रखिए अपना ख्याल। अल्लाह हाफ़िज़।